अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज मैंने अपना पुराना सेटअप बॉक्स जो 1506 LV HD 1506 HD LV वाला चिपसेट वाला है उसको अपडेट किया है। तो जैसा कि आपको पता है कि इसके कुछ चैनल्स की आवाज़ एयरटेल सेटेलाइट के कुछ चैनल की आवाज़ नहीं आती थी। अभी वो बिल्कुल वर्किंग कर रहे हैं। जैसा कि ये स्टार सेलेक्ट HD 2 है और 1 है। इसके अलावा 2-3 चैनल और हैं। इनकी अब इस अपडेट से इनकी जो वॉइस वाली जो परेशानी है, जो उसकी डॉल्बी डिजिटल की जो साउंड नहीं आती थी, वो अब चल रही है। सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए जो वीडियो के सब्सक्रिप्शन के अंदर जो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अभी हम ये जो एन पिक्चर HD देखते हैं, इसकी भी पहले वॉइस का मसला था, अभी नहीं, अभी वो ठीक चल रही है। अभी आप देख सकते हैं। तो इसकी वॉइस मैंने म्यूट इसलिए की हुई है कि कोई सिक्योरिटी का इशू ना बने, को यूट्यूब के जो सिक्योरिटी पॉलिसीज़ हैं उनको वायलेट ना करें हम। तो इसकी भी अब वॉइस चल रही है। अभी दूसरा एक और चैनल है जिस स्टार स्पोर्ट्स सेलेक्ट वाली जो सीरीज़ है 1-2, वो भी पहले उसकी आवाज़ नहीं आती थी, अब उसकी आवाज़ भी आ रही है। NTV की भी आवाज़ आ रही है, NTV HD की आ रही है, दूसरी की भी आ रही है। अगर किसी दोस्त के पास यही सेटअप बॉक्स है तो आप ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके उसको अपडेट कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए जो वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर इसका लिंक है, वहाँ से डाउनलोड कर लें। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।